हेलो दोस्तों, हियर यूर फार्मासिस्ट राघव और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक ऐसी जादुई टैबलेट के बारे में जो सिर्फ एक टैबलेट आपकी बहुत सारी कंडीशंस को सही कर सकती है। जैसे अगर आपको जुकाम है, आपके सर में दर्द है, आपकी नाक बह रही है, आपको सांस लेने में दिक्कत है बिकॉज आपकी नोज़ ब्लॉक है और आपको बुखार जैसी भी दिक्कत हो रही है, तो सिर्फ ये सिंगल टैबलेट आपकी ये सारी दिक्कतों को सॉल्व कर सकती है। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सिनारेस्ट टैबलेट के बारे में और इसकी वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि इसमें हम कंप्लीटली जानेंगे इसको किस तरह से यूज़ करना है, इसके प्रॉपर फ़ायदे क्या हैं, बेनिफिट्स क्या हैं, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं अगर आप इसे सही तरीके से नहीं यूज़ करते हैं। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं सिनारेस्ट टैबलेट के बेसिक्स के बारे में। बेसिकली ये सेंश्योर फार्मास्यूटिकल कंपनी का प्रोडक्ट होता है। 120 रुपये का इसका पत्ता आता है, 15 टैबलेट होती हैं। आप देख सकते हैं आपकी मार्केट में कितने रुपए का अवेलेबल हो जाता है। तो चलिए बात करते हैं इसके कंपोजिशन की। दोस्तों ये ट्रिपल कॉम्बिनेशन की मेडिसिन होती है, 3 मेडिसिन इसके अंदर मिली होती हैं। सबसे पहले नंबर पे पैरासीटामोल जो कि 500 mg स्ट्रेंथ के साथ में अवेलेबल होता है, फिनाइलएफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड जो कि 10 mg स्ट्रेंथ में होता है, और क्लोरफिनार्मिन मैलिएट जो कि 2 mg स्ट्रेंथ के साथ में अवेलेबल होता है। अगर ये आपकी मार्केट में सिनारेस्ट के नाम से नहीं मिल पा रही है, सेंश्योर कंपनी का प्रोडक्ट नहीं मिल पा रहा है, तो आप विकोरिल टैबलेट भी देख सकते हैं। वो भी सेम और सिमिलर कंपोजिशन होता है और सिमिलर ही उसके आपको रिजल्ट भी मिल जाएंगे। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में। तो दोस्तों सिनारेस्ट टैबलेट को डॉक्टर्स द्वारा प्रेस्क्राइब किया जाता है कॉमन कोल्ड, फ्लू या फिर एलर्जीज के जो सिम्टम्स होते हैं उनसे रिलीफ प्रोवाइड कराने के लिए। और उन सिम्टम्स में क्या क्या हो सकता है, फीवर हो सकता है, हेडेक हो सकता है, बॉडी एक हो सकता है मतलब बॉडी में पेन होना, रनी नोज़ और स्टफ़ी नोज़ हो सकती है मतलब नाक बहना या फिर नोज़ ब्लॉक हो जाना, स्नीजिंग की दिक्कत हो सकती है, बहुत छींके आना, इची एंड वाटरी आइज़ हो सकती है, आपकी आंखों से पानी आना और आंखों में खुजली जैसा रहना। इसके अलावा साइनस कंजेशन हो सकता है, आपको सांस लेने में दिक्कत क्योंकि आपकी नोस्ट्रिल्स ब्लॉक हो जाती हैं म्यूकस के वजह से। इसीलिए हमने कहा था ये सिंगल टैबलेट आपकी बहुत सारी समस्याओं को सही करने का काम कर सकती है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। तो दोस्तों सिनारेस्ट टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट्स में हेडेक की दिक्कत हो सकती है, डिजीनेस की दिक्कत हो सकती है, नोज़िया की दिक्कत हो सकती है, फियर फीलिंग जैसा लग सकता है, एंजाइटी जैसा हो सकता है, रेस्टलेसनेस जैसा लग सकता है, या फिर कोई भी अनडिज़ायरेबल इफेक्ट आपको अपनी बॉडी में नज़र आता है, तो सिर्फ इसका डोज बंद करके आपको अपने डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए। और दोस्तों अगर हम सिनारेस्ट टैबलेट के डोज की बात करें तो बेसिकली अडल्ट्स में जो डॉक्टर्स द्वारा प्रेस्क्राइब की जाती है, दिन में 2 से 3 बार इसको प्रेस्क्राइब किया जाता है। अगर ज़्यादा कंडीशन ख़राब है तो दिन में 3 बार, अदरवाइज दिन में 2 बार इस टैबलेट को खाना खाने के बाद आप कंज्यूम कर सकते हैं, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो दोस्तों ये थी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन सिनारेस्ट टैबलेट के बारे में। तो चलिए ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।